तीन में पानी खत्म हो जाएगा। डकरा तगड़ी चौराहे पर डकरा डकरा नहर में तो उसका पानी नहीं हुई। हमारे पास है हाँ हाँ तो खाली एरिया है ना, मैं 12 का बना हाँ मैं मंगलवार का पानी बहुत के बाद 12 बजे बहुत ज़्यादा पानी है। 12 बजे तो बहुत कीमत जला 12 बजे या हो रहा है ऐसा पानी का पानी खत्म हो जा रहा है बिल्कुल। मिला बहुत ही बड़ा। अगर इनको रुपया कम करो ले लो, ऑनलाइन कर दो। अरे गाड़ी सब ले गया ना